मासूम जानवरों के कुछ हरामी फैक्ट्स और लास्ट में बताऊंगा सबसे हरामी जानवर कौन है। सबसे पहले ऑक्टोपस चांटे चेक करने में माहिर होता है। जब वो दूसरी मछलियों के साथ मिलकर शिकार करता है तो मछलियों की गलती पर किलस कर रैपट टूट देता है और कभी कभी बिना बात में भी। नेक्स्ट गोल्डन ईगल बड़ी पहाड़ी बकरियों का शिकार नहीं कर पाता, इसीलिए उन्हें चट्टान से धक्का देकर मौत के घाट उतार देता है और फिर आराम से खाता है। नेक्स्ट जब हरामीपन की बात होती है तो डॉल्फिन का नाम सबसे ऊपर आता है। ये मरी हुई मछलियों की बॉडी के साथ ऐसे ऐसे काम करती है जो मैं यहाँ नहीं बता सकता। और तो और नशा भी करती है। मेल डॉल्फिन पूरी गैंग चलाते हैं, फीमेल्स के साथ जबरदस्ती करना आम बात है। और बाकी हरामीपन आप मेरी पुरानी वीडियो में यहाँ क्लिक करके देख सकते हैं।